الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے عزیز نوجوان دوستو اللہ تبارک و تعالی نے جب سے ہمیں پیدا کیا تو ہم لوگ چھوٹے تھے اس کے بعد دن گزرتے گئے مہینے گزرتے گئے سال گزرتے گئے تو ہم لوگ نوجوان بن گئے جیسے ہی بچہ بالغ ہوتا ہے اس وقت سے اس کی ساری چیزیں لکھی جاتی ہیں موت تک اچھی چیزیں بھی لکھی جاتی ہیں بری چیزیں بھی لکھی جاتی ہیں ہم لوگ بہت سارے اچھے کام کرتے ہیں لیکن ہم لوگ بھول جاتے ہیں قیامت کے دن دکھایا جائے گا کہ تو نے فلاں وقت فلاں جگہ پر ایسا کام کیا تھا تو ہماری اتنی ساری نیکیاں ہوں گی ہم لوگ تعجب کریں گے یا اللہ اتنا بڑا ثواب مجھے کہاں سے ملا اللہ کہے گا میرا بندہ یاد نہیں فلاں وقت تو نے فلاں کام کیا تھا ایک مرتبہ تو گاڑی پہ چل رہا تھا کوئی بوڑھا راستے میں نظر آیا یا کوئی انسان نظر آیا اس میں مسلمان ہونا بھی ضروری نہیں تو نے اسے بٹھا کے تھوڑی دور پہنچا دیا اس پہ تیرے لیے اتنی بڑی جنت ایک مرتبہ راستے میں کوئی چیز گری ہوئی تھی جاتے جاتے پیر سے تو نے تھوڑا سا اسے ہٹا دیا اس پہ تیرے لیے جنت میں اتنا بڑا درجہ ایک مرتبہ تو بہت مشغول تھا امی نے کہا بیٹا ذرا مارکیٹ جانا ہے کوئی چیز لانی ہے تو نے اپنی ساری مشغولیت کو چھوڑ کے اسی وقت بازار چلا گیا اور امی کی وہ ضرورت خرید کر امی کے پاس پہنچا دی اس پہ تیرے لیے جنت میں اتنا بڑا درجہ تو ہم کتنے کام کرتے ہیں لیکن ہم میں سے کسی کو یاد بھی نہیں رہتا بندہ جب بالغ ہوتا ہے اس وقت سے موت تک ساری چیزیں ہماری محفوظ ہو رہی ہیں ساری چیزیں لکھی جا رہی ہیں ایک بھی اچھائیاں برائیاں بھی ایسی ہی ہیں ہم جاتے جاتے یہاں سے ہمیں نواز کالونی جانا ہے راستے میں نے دو تین لڑکیوں کو دیکھ لیا یہ میرے لیے جائز نہیں تھا مجھے معلوم بھی نہیں میں نے کون سا حرام کام کیا لیکن یہ بھی میرے رزلٹ کے اندر محفوظ کل اللہ تعالیٰ بتائے گا فلاں دن تو فلاں جگہ سے جا رہا تھا جاتے جاتے راستے میں فلاں جگہ پہ تو نے حرام کام کیا تھا ہم لوگ کتنے ایسے گناہ کرتے ہیں آج تک سوچتے بھی نہیں ہماری جیب کے اندر جو موبائل رہتا ہے آپ سوچو اگر اس کو کوئی کھول کر دیکھ لے تو کون گارنٹی سے کہہ سکتا ہے کہ دیکھنے والا میرا موبائل دیکھ کے بہت خوش ہوگا کہ میرا موبائل گناہوں سے بالکل پاک ہے اس کے اندر کوئی معصیت کی چیزیں نہیں ایسا سو میں آج ایک بھی ملنا مشکل ہے اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا حفت الجنت بالمکاری جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے اللہ نے گھیر دیا ہے فجر میں اٹھنا کسی کو پسند نہیں سب کو ناپسند کس کو اچھا لگے گا کہ میٹھی میٹھی نیند قربان کر کے مسجد میں جا کر دو رکعت نماز پڑھے یہ اچھا نہیں لگتا لیکن اپنے نفس کے خلاف کام کرنے سے ہم جنت میں جائیں گے کس کو اچھا لگے گا کہ ہر جگہ گانے چل رہے ہیں میوزک چل رہی ہے کہ اس مجلس کو چھوڑ کے ہم اپنے کاموں میں لگ جائیں یہ اچھا نہیں لگے گا بہت سارے دوست گھومنے جا رہے ہیں وہاں پر بہت ساری بہائیاں ہو رہی ہیں ہم کو معلوم ہے لیکن ہم کو اچھا لگے گا کہ وہاں پر جانا
अगर हमको जन्नत चाहिए तो नफ्स के खिलाफ काम करना पड़ेगा, हमको नफ्स के खिलाफ लड़ना पड़ेगा कि नहीं, आज मुझे ये बुरा काम करना नहीं। एक लतीफा है, आपने शायद सुन लिया होगा कि एक मरतबा एक टीचर ने अपने बच्चे से कहा, बेटा कभी गाने नहीं सुनना। बेटे ने कहा, मैं कभी नहीं सुनूंगा गाने। बेटा म्यूजिक कभी नहीं सुनना। म्यूजिक कभी नहीं सुनूंगा। बेटा माँ बाप को कभी जवाब नहीं देना। कहा, मैं माँ बाप को कभी जवाब नहीं दूंगा। बेटा सिगरेट कभी नहीं पीना। कहा कि सिगरेट नहीं पीऊंगा। हुक्का कभी नहीं पीना, मैं हुक्का नहीं पीऊंगा। आखिर में वादा लेते लेते टीचर ने अपने शागिर से कहा, बेटा वतन के लिए जान की कुर्बानी देने की नौबत आई तो जान की कुर्बानी देना। बेटे ने बड़ी मासूमियत से कहा, ठीक है जान भी दे दूंगा, ऐसी जिंदगी से फायदा ही क्या है, ये करना रे वो करना रे ये करना रे, जान भी दे दूंगा, रह के जिंदा रह के करूं क्या। तो शरीयत हमारी ऐसी है कि बहुत सारी चीजों से रुकना पड़ेगा तब हम लोग जन्नत में जाएंगे। हमारे हाथों से आजकल इतने गुनाह हो रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फरमाया, मैं चंद ऐसे लोगों को जानता हूं कि रातों में इबादत भी करेंगे, कयामत के दिन तिहामा के पहाड़ जैसी नेकियां लेकर आएंगे। तिहामा एक जगह का नाम है, इतने बड़े बड़े पहाड़ हैं, इतनी बड़ी बड़ी नेकियां ले आएंगे कयामत के दिन जैसे तिहामा के पहाड़ हैं। हम लोग गिन नहीं सकते उन नेकियों को, अगर हम लोग गिनने बैठे तो हम लोग मर जाएंगे, लेकिन नेकियां गिन नहीं पाएंगे। लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फयजअलुहुल्लाहु अज़्ज़ा वजल हबा मंसूरा, अल्लाह ताला इन तमाम नेकियों को ज़र्रात के मानिंद उठाकर फेंकेगा, जाया कर देगा, मुझे तुम्हारी नेकियों की कोई जरूरत नहीं। तूने तहज्जुद पढ़ा, तेरी तहज्जुद तेरे कोई काम की नहीं, किसी काम की नहीं। तू फजर पढ़ा, तेरी फजर किसी काम की नहीं। तू अच्छा काम किया, किसी अच्छे काम की नहीं। सारी नेकियों को अल्लाह जाया करेगा। एक सहाबी थे उस मजलिस में, हजरत तौबान रजी अल्लाह अन्हु, उन्होंने पूछा, अल्लाह के नबी बताइए वो कौन लोग हैं, इतनी सारी नेकियां लेकर आएंगे, अल्लाह ताला उन सारी नेकियों को जाया करेगा, वो कौन लोग हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो लोग होंगे इदा खलौ बिमहारिमिल्लाह इंतहकुहा। एक बात इस नियत से सुनिए आज कि आज से हमारे अंदर ये गुनाह नहीं होगा, अगर है तो हमारी तहज्जुद खत्म, हमारी फजर खत्म, माँ बाप की खिदमत करना खत्म, कुरान पढ़ने का सवाब जाया। क्या फरमाया, कौन से गुनाह होंगे, उस गुनाह की वजह से अल्लाह ताला सारी नेकियों को जाया करेगा, जर्रात की मानन फेंक देगा। वो गुनाह होंगे कि जब ये लोग बड़ी बड़ी नेकियां करने वाले हैं, जब तन्हाई में बैठते थे तो अल्लाह की हुर्मतों को पामाल करते थे। अब मुझे बताएं कि हमारे पास जो आदमी मोबाइल रहता है, रात में सोने से पहले हमसे गुनाह होता है या नहीं, हर आदमी अपना जायजा है। मैं तन्हाई में गाने सुनता हूँ या नहीं, मैं म्यूजिक सुनता हूँ या नहीं, मेरे मोबाइल में लड़कियों की तस्वीर है या नहीं, कितनी लड़कियों से मैं चैटिंग करता हूँ, इसी को कहते हैं तन्हाई का गुनाह। मैं अपना जायजा लूँ कि मैं जब मोबाइल के इंटरनेट के अंदर जाता हूँ तो जब वहाँ पर लड़कियाँ आती हैं तो मैं अपनी नज़रें उस पर टिकाता हूँ या अल्लाह से डर के फौरन अपनी नज़र हटाता हूँ, ये मैं अपना जायजा लूँ। मेरी चैटिंग कितनी लड़कियों से होती है, कितने लड़कों के साथ मेरे गलत ताल्लुकात हैं, मैं रात में दोस्तों के साथ कहां कहां घूमने जाता हूं, सोने से पहले चादर मैं अपने ऊपर ओढ़कर अंदर से क्या चीजें देखता रहता हूं, हर आदमी अपना जायजा है। एक दिन मरना है, मरने के लिए हम लोग तैयार हैं। हम सोचें अगर वाकई में मेरे अंदर तकवा होगा, मैं सोचूंगा कि अभी मैं गुनाह करूंगा लेकिन कल सबके सामने स्क्रीन पे आ जाएगा। अल्लाह ने सूरह कहफ में फरमाया, वो उज़ियाल किताब, आमाल नामा पेश किया जाएगा क़यामत के दिन, मैं अल्लाह के सामने, आप अल्लाह के सामने। फ़तरल मुजरिमीन मुश्फिकीन मिम्मा फी, अल्लाह ने अपने नबी से फरमाया, तुम देखोगे कि जो मुजरिम है वो डर रहे होंगे मेरे नामे आमाल में क्या है।
हर गुनहगार को अपनी सारी बुराइयां याद आएंगी, हर आदमी को याद आएगा जो गलत काम करता था, उसे याद आएगा मैं इतनी इतनी लड़कियों से चैटिंग करता था रात में सोते हुआ, मैंने इतनी इतनी लड़कियों को पटाया था, इतने इतने लड़कों को पटाया था, मेरे अंदर इतनी नशावर चीजें थी, मैंने इतनी मर्तबा अपनी अंदरूनी चीजें गलत तरीके से खाली कर दी थी। हर एक को अपनी चीजें याद आएंगी। वो जब आमल नामा आएगा वो डर रहा होगा, वो यकूलून और कहेगा या वैलतना हाय शामत मानी हादल किताब, एक ऐसा नाम आमाल है ला युगादिरु सगीरा वला कबीरा इल्ला अहसाहा, छोटी चीज भी मौजूद बड़ी चीज भी मौजूद। एक मर्तबा जाते जाते एक नजर डाली थी लड़की पे, बस एक मर्तबा चैटिंग किया था, वो भी मौजूद बड़ी चीज भी मौजूद। लेकिन एक चांस है हमारे पास, एक चांस है, चाहे 70 साल गुनाह हो जाए, अल्लाह ने कहा सच्ची पक्की तौबा करो, 70 साल के गुनाह माफ नहीं करूंगा, 70 साल के इबादत लिखूंगा, 70 साल का बेनमाजी, 70 साल की नमाजें लिखी जा रही है, 70 साल तक गाने सुनने वाला म्यूजिक सुनने वाला, 70 साल का कुरान पढ़ा हुआ लिखा जा रहा है, ए अल्लाह का वादा है इल्ला मन ताब व आमन व अमल अमलन सालिहा फौलाइका युबदिलुल्लाहु सय्यआतिहिम हसनात, जो तौबा करेगा और ईमान लाएगा और नेक काम करेगा अल्लाह उसके गुनाहों को अच्छाइयों में बदल देगा, ये अल्लाह का वादा। इसीलिए मेरे नौजवान दोस्तों, आपकी जितनी उम्र गुजरी गुजर गई, हो सकता है इस वक्त तक आपने गुनाह किया, अभी आपके पास मौका है, अल्लाह को राजी करो। एक बहुत बड़े अल्लाह वाले भरपूर नौजवान, आपने किस्सा सुना होगा उमेर बिन हबीब, उमेर बिन हबीब ये रोम की कैद में आए, 10 मुसलमानों को उन्होंने कैद किया, 10 में से 9 को तो कत्ल किया, शहीद किया, एक नौजवान बच गए उमेर बिन हबीब। रोमी सरदार ने सोचा इसको मैं कत्ल करूंगा तो कत्ल हो जाएगा, लेकिन इतना जान जवान माशाल्लाह, इतने अच्छे हेड वाला, बड़े डील डोल वाला, इतना खूबसूरत, काश ये मेरे किसी काम के आ जाए। तो उसने क्या किया, रूमी सरदार ने कहा बेटा मैं तुझे नहीं मारता हूँ, अगर तू ईसाई मजहब कबूल करे तो मैं अपनी लड़की का तुझसे निकाह करूँगा और सारी ईसाई सल्तनत तेरे हवाले करूँगा। वो मुसलमान थे, सच्चे पक्के मुसलमान, उनके सामने अल्लाह था, उनके सामने आखिरत का डर था, उन्हें अल्लाह से शर्म आई, उन्होंने कहा सरदार ईसाई सल्तनत नहीं, अगर तू मुझे सारी ईसाई सल्तनत और सारा मुल्क अरब भी मुझे दे दे और मुझसे कहे एक लम्हे के लिए इस्लाम से हट जा, इसके लिए भी मैं तैयार नहीं हूं, मैं कभी इस्लाम छोड़ नहीं सकता। सरदार ने सोचा इसको मैं अकल सिखाता हूँ, उसको बड़ा तजुर्बा था कि लड़कियों को इस्तेमाल करके मुसलमानों का ईमान ख़त्म करना, जैसे आजकल हो रहा है, अंग्रेज ऐसी साजिश कर रहे हैं हमारे हर एक के पल अपनी लड़कियां छोड़ दी उन्होंने मोबाइलों की शक्ल में, मोबाइल के अंदर नंगे नाच होते हैं, उल्टे सीधे गाने सुनाए जाते हैं और औरतों को नंगा करके हमारे सामने पेश किया जाता है। ये अल्लाह हमारे ईमान को आजमाता है, हमें जांचता है इसके अंदर मेरी मोहब्बत है, इन लड़कियों की मोहब्बत है, दुनिया की मोहब्बत है या आखिरत की मोहब्बत है। तो उमैर बिन हबीब बहुत बड़े अल्लाह वाले थे। सरदार ने एक उस जमाने की सबसे खूबसूरत तरीन लड़की को तैयार किया और कहा देखो इनका ईमान खरीदना, इनको गलत रास्ते पे माइल करना। लड़की बड़ी खुश, मुझे बादशाह से बड़े बड़े इनाम मिलेंगे। लड़की को जरा भी खदिशा भी नहीं था कि इसकी बात नहीं मानेगा। बड़े मन संवर के बड़ी बिल्डिंग में चली गई। सरदार ने उमेर बिन हबीब को भी बिल्डिंग के अंदर दाखिल किया, शराब रखी और खिंजीर का गोश्त भी रखा। शराब जायज नहीं, खिंजीर का गोश्त भी जायज नहीं, लड़की को देखना भी जायज नहीं। अब करेंगे तो करेंगे, क्या करेंगे। लड़की बैठी, मुख्तलिफ चालें चलने लगी। एक दिन हुआ, 2 दिन हुआ, 3 दिन हुआ, लड़की परेशान, इंसान है या फुद्दर है, इंसान है या दोहा है,
नजर उठाकर भी नहीं देखता, प्यास से परेशान एक कतरा भी शराब का मुंह को नहीं लगाया, भूख से परेशान सुअर के गोश्त का एक टुकड़ा भी मुंह के करीब भी नहीं लाया, और मैं दुनिया की खूबसूरत तरीन लड़की एक नजर भी मुझ पर नहीं डाल रहा है। तीसरे दिन पूछा, भाई क्या बात है, आप इंसान है या पत्थर है, इंसान है या लोहा है? आज तक मैंने आप जैसे जवान को नहीं देखा, मुझ पर नजर उठा के भी नहीं देख रहे। तो उमैर बिन हबीब ने कहा, 3 दिन नहीं 30 दिन भी तुम यहां रहो, मैं अपने ईमान को बेच नहीं सकता, मैं अल्लाह की अमानत हूं, मुझे अल्लाह से शर्म आ रही है कि अल्लाह ने मुझे पैदा किया, मुझे आंखें दी, मुझे जवानी दी, मुझे ताकत दी, मुझे खूबसूरती दी, उसे मैं दुनिया के लिए जाया करूं, शैतान की बात में आके मैं अपने आखिरत खराब करूं, मैं एक काम नहीं कर सकता। तो उस लड़की के अंदर की जो इंसानियत थी वो हरकत में आई। उसने कहा, भाई आप जैसे इंसान को मैं कत्ल होने नहीं दूंगी, एक काम करो। बादशाह के पास चली गई और कहा, सरदार क्या बात है, आपने मुझे किस पत्थर के पास भेजा, किस लोहे के पास भेजा, वो टस से मस नहीं हो रहा है, आप उठाकर भी नहीं देख रहा है। और आहिस्ता से फिर चली गई और मशकीजे के अंदर कुछ पानी लाया और एक तहली के अंदर कुछ खाना लाया, छुप के इस नौजवान के पास आई और कहा, भाई एक काम करना, यहाँ से फौरन चले जाना, वो आसमान में देखो कुतुब सितारा है, उसको अपने सीधे जानिब रखना और रात में चलना, दिन में छुपना, अगर दिन में चलेंगे तो आप पकड़ में आ जाओगे, एक न एक दिन आप इराक में पहुंच जाओगे। तो ऐसा ही किया, रात में चलने लगे, दिन में छुपने लगे, रात में चलने लगे, दिन में छुपने लगे और इराक में सही सलामत पहुंचे। इसको कहते हैं ईमान। क्या वो इंसान नहीं थे, उनके अंदर ख्वाहिशात नहीं थी, उनके सामने लड़की नहीं थी, अल्लाह ने नबियों के अलावा किसी को मासूम नहीं बनाया, सहाबी भी मासूम नहीं, वही ताबी मासूम नहीं, क्या बात थी, उनको अल्लाह के वादों पर यकीन था, इन लोगों को यकीन था मरना है, गलत काम करूं तो भी मरूंगा, अच्छा काम करूंगा तो मरूंगा, मैं तो दुनिया में हमेशा जीने के लिए नहीं आ रहा हूं। इनके सामने वो हदीस थी, अल्लाह के नबी ने फरमाया आखिरी जन्नती जब जन्नत में जाएगा, मुख्तलिफ रिवायत है, एक रिवायत सुनाता हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब पुलसिरात पर से गुजर रहा होगा, गिरेगा, बैठेगा, खड़ा होगा, बैठेगा, गिरते पड़ते पुलसिरात को पार करेगा, जब वो पीछे मुड़ के देखेगा तो आपको देख के अल्लाह का शुक्र अदा करेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तारीफ है, या अल्लाह तूने मुझे इस आग से बचा दिया। फिर उसकी नजर एक दरख्त पर पड़ेगी सामने, उसकी छांव, वो अल्लाह से कहेगा, या अल्लाह पुलसिरात पर से तो तूने मुझे पार कर दिया, जहन्नम से तो बचा लिया, या अल्लाह उस दरख्त के पास मुझे जाने का मौका दे। अल्लाह कहेगा ठीक है, और कुछ नहीं मांगेगा, या अल्लाह नहीं कुछ नहीं मांगूंगा, बस सिर्फ उस दरख्त के पास मुझे पहुंचा दे। वो जब दरख्त के पास पहुंचेगा, वहां की छांव हासिल करेगा, वहां का पानी पिएगा, मजे लेगा, थोड़ी देर के बाद और एक दरख्त पे नजर पड़ेगी, वो दरख्त इससे भी ज्यादा खूबसूरत होगा, उसकी छांव, उसका साया इससे भी ज्यादा अच्छा होगा, वो कहेगा या अल्लाह उस दरख्त के पास मुझे पहुंचा दे, या अल्लाह और कुछ नहीं मांगूंगा। अल्लाह कहेगा ठीक है बंदा चला जा। जब उस दरख्त के पास जाएगा, मजे लेगा, वहां का पानी पिएगा, उसके बाद उसकी नजर ऐसे दरख्त पर पड़ेगी जो जन्नत के बिल्कुल करीब होगा, उस दरख्त के पास जाने के अल्लाह से फरियाद करेगा, अल्लाह कहेगा कितने बार कहेगा, एक बार कहा मैं कुछ नहीं मांगूंगा और मांग रहा है, चलो चले जा। उस दरख्त के पास जब पहुंचेगा, वहां उसे जन्नत नजर आएगी, जन्नत का नजारा करेगा, जन्नत की चैटिंग,
जन्नत की हंसी मजाक, ये आम की गुठली इसकी जेब में डाल रहा है, वो आम की गुठली उसकी जेब में डाल रहा है, और केले का छिलका उसके पैर के पास डाल रहा है, उसको डोरी बांध रहा है, उसको रस्सी बांध रहा है, दो दोस्तों को आपस में जुब्बे को रस्सी बांध के आपस में हंसी मजाक कर रहा है, वो जूस उसके सर पे डाल रहा है, इसके सर पे डाल रहा है। जन्नत की हंसी मजाक, जन्नत के मौज मजे, जन्नत की रंग रेलियां देखेगा और कहेगा अल्लाह एक बार जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह कहेगा कहा था ना कुछ नहीं मांगेगा, कहा या अल्लाह प्लीज जन्नत दे दे प्लीज, और कुछ नहीं मांगूंगा बस। अल्लाह कहेगा जा जन्नत में चला जा। और जब जन्नत के करीब पहुंचेगा उसको ऐसा लगेगा युखय्यलु इलैहि अन्नहा मल्आ, जन्नत सारी भरी हुई है। हो कहेगा या अल्लाह जन्नत तो भरी हुई है, मैं कैसे अंदर जाऊं। अल्लाह कहेगा मेरा बंदा जा, तेरे लिए यही जन्नत नहीं, जितनी बड़ी दुनिया थी ऐसी 10 गुनी जन्नत तेरे लिए। यानी दुनिया ये मस्जिद नहीं, ये भटकल नहीं, शुमाल से जुनूब मशरिक से मगरिब ये सारी दुनिया, आसमान से जमीन तक, जमीन से आसमान तक, उसके अंदर चांद भी आया, सूरज भी आया, सितारे भी आए, सैयारे भी आए, ये पहाड़ भी आए, दरिया भी आए, जितनी बड़ी दुनिया है तेरे लिए ऐसी जन्नत है, उस जन्नत के अंदर 10 दुनिया आ जाए। और कहेगा या अल्लाह अतहज़िमु मिन्नी व अंत रब्बुल आलमीन, तू रब्बुल आलमीन हो कि मुझसे मजाक कर रहा है। ये सुन के अल्लाह हंस पड़ा। जो सहाबी रिवायत करते हैं वो कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रिवायत बयान करते हुए हंस पड़े। पूछा अल्लाह के नबी आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं, इसलिए कि अल्लाह भी वहां मुस्कुरा पड़ा, अल्लाह भी हंस पड़ा। तो उलमा ने लिखा है जितने लोग आज तक इस रिवायत को बयान करते आ रहे हैं, अभी रिवायत मैंने आपके सामने बयान की, मैं भी हंसा, जितनों ने भी बयान की हर एक हंसते हंसते बयान की, क्यों, अल्लाह भी वहां पे हंस पड़ा था इसकी बातें सुन के। उसके बाद अजीब अजीब चीजें वहां मिलेंगी। तो मूसा अलैहि सलाम ने एक मरतबा अल्लाह से पूछा या अल्लाह आखिरी जन्नती की यह हालत तो तेरा आला किस्म का जन्नती कैसा होगा, ये तो आखिरी जन्नती है, इसके बाद और किसी को जन्नत नहीं, गुनहगार जन्नती। अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम से कहा मूसा ओ मेरे बंदे हैं जिनकी इकराम की चीजें मैंने अपने हाथों से तैयार कर रखी है, वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, उनको अल्लाह ताला खुद शराब पिलाएगा, वो जन्नत की शराब, वो जन्नत की लड़कियां, वो जन्नत की गिजाएं। अल्लाह के नबी ने फरमाया जन्नत की एक लड़की अगर दुनिया के अंदर झांक कर देखे सारी दुनिया मुनव्वर हो जाए, 33 साल की उम्र होगी, कोई बूढ़ा जन्नत में नहीं जाएगा, हर एक को अल्लाह ताला 33 साल का भरपूर नौजवान करके जन्नत में दाखिल करेगा। अबू हुरैरा बहुत बड़े सहाबी एक मरतबा जुम्मे के दिन अपने एक शागिर्द को लेके बाजार में जा रहे थे कोई चीज खरीदने के लिए, उनके सबसे बड़े शागिर्द सईद बिन मुसईब रहमतुल्लाह अलैह, ताबईन में बड़ा दर्जा है इनका, तमाम ताबईन में बाद उलमा ने कहा सबसे बड़े ताबईन, ताबई का मतलब जिन्होंने सहाबी को देखा नबी को नहीं देखा। अबू हुरैरा इतने बड़े सहाबी, इस एतबार से हज़रत अबू हुरैरा का सबसे बड़ा दर्जा, जितनी रिवायात हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी और किसी सहाबी ने नहीं सुनी, रात दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर पड़े रहते थे, उनका काम कमाना नहीं था, उनका काम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन के दूसरों तक पहुँचाना। एक मरतबा जुम्मे के दिन बाजार जा रहे थे, बाजार में उनकी जुबान से दुआ निकल गई, या अल्लाह मुझे और मेरे शागिर्द को जन्नत के बाजार में भी जमा फरमा। ये पूरा वाकया इस वक्त दुनिया के बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े जस्टिस हजरत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी ने बयान किया है। ये पूरा वाकया जो अभी मैं बयान कर रहा हूँ
जैसे ही हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि या अल्लाह जन्नत के बाजार में भी हमको जमा फरमा, तो सईद बिन मुसय्यिब वो ताबी भी वैसे थे, वो शागिद भी वैसे थे, फौरन अपने उस्ताद से कहा, मौलाना उस्ताद क्या जन्नत में भी बाजार होंगे? हज़रत अबू हुरैरा ने कहा, हाँ मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से सुना कि जुम्मे के दिन जब सब जन्नती अपनी जन्नत में मस्त होंगे, हंसी मजाक खेल कूद खाना पीना घूमने जाना सैर तफरी सलाम सलाम, एक निदा आएगी, एक आवाज आएगी, सब अपने अपने ठिकानों से निकल जाओ, तुम्हारे लिए बाजार सजाया गया, सब बाजार में चले जाओ, तो सब जन्नती निकलेंगे। एक बार जन्नत में जाने के बाद जन्नत से तो बाहर आना नहीं, ये तो अल्लाह का वादा, लेकिन जन्नत के अंदर अल्लाह ताला बार ऐसी महफिलें लगाएगा, ऐसे मजालिस सजाएगा जैसे एक बाजार। तो सर जब बाजार में जाएंगे वहां पर कोई बेचने वाला नहीं होगा, वहाँ सोने चांदी जमरूद याकूत हीरे जवाहरा जो चाहे ले लो, जो चाहे ले लो, जो चाहे ले लो। अल्लाह ताला उस बाजार में ऐसी चीजें रखेगा जो चीजें उन्होंने अभी जन्नत में भी नहीं देखी होगी। हर आदमी जो चाहेगा लेगा, कोई ये ले रहा है कोई ये ले रहा है, अलग अलग चीजें जो पसंद सारी चीजें लेगा। उसके बाद अल्लाह ताला कहेगा, अभी जन्नत में वापस जाना नहीं अपने ठिकाने पे, अभी मैंने तुम्हारे लिए और एक महफिल लगाई है। जैसे तुम जुम्मे के दिन मुख्तलिफ जगहों से एक जगह जमा होते थे, ऐसे आज मैं तुम्हारे लिए एक महफिल सजाया हूँ, सबको वहाँ पर जमा होना है। एक मजलिस में जाएंगे, वहाँ पर कुर्सियाँ सजी हुई होगी, कैसी कुर्सियाँ? हीरे जवाहरात की कुर्सियाँ, और बाकी अल्लाह जाने कैसी कुर्सियाँ, मुख्तलिफ कुर्सियाँ, जितना बड़ा जन्नती होगा उसके एतबार से कुर्सियाँ होगी, और किसी जन्नती को ये एहसास भी नहीं होगा कि मुझे छोटी कुर्सी उसको बड़ी कुर्सी, ये अल्लाह की तरफ से निज़ाम होगा। ऐसा नहीं होगा कि आखिरी जन्नती होगा वो कहेगा काश कि मुझे वो कुर्सी मिलती, उसको एहसास भी नहीं होगा, वो समझेगा मुझे बड़ी कुर्सी मिल गई है। छोटे दर्जे के जो जन्नती होंगे उनकी ऐसी कुर्सियां होंगी, इनके आसपास मुश्क अंबर के टीले लगे होंगे। उसके बाद अल्लाह ताला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को आवाज देगा। कौन इसराफील? सूर ठोकने वाले फरिश्ते। अल्लाह ताला उन्हें बुला कर कहेगा, इसराफील आज के इस जलसे का आगाज तुम्हें करना है। जैसे दुनिया में जलसों का आगाज किसी अच्छे कारी हाफिज से करवाते हैं और यही कुरान पढ़ा जाएगा, अल्लाह का कितना बड़ा फजल है हम पर। जन्नत में पढ़ी जाने वाली चीज आज हमारे पास अल्लाह ने दे दी, हम बच्चों को कुरान सिखाएं, बच्चों को कुरान का तर्जुमा सिखाएं, बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाएं, यही कुरान बच्चे पढ़ेंगे, हम लोग यही कुरान जन्नत में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला अलग से कोई पारा नहीं लाएगा, अल्लाह ताला तौरात नहीं पढ़ाएगा, अल्लाह ताला इंजील नहीं पढ़ाएगा, अल्लाह ताला ज़बूर नहीं पढ़ाएगा, अल्लाह ताला यही कुरान पढ़ाएगा। और उस जलसे का जो आगाज हो रहा है तिलावत कलाम पाक से, ऐसी लहन में और ऐसी आवाज में इसराफील अलैहिस्सलाम कुरान की तिलावत करेंगे कि ऐसा लगेगा जैसे बादल बिल्कुल नीचे आ रहा है। जैसे दुनिया में तेज बारिश बरसनी हो तो बादल ऐसा लगता है जैसे अभी गिरेगा अभी गिरेगा, अंधेरा छा जाता है। थोड़ी देर के बाद अल्लाह ताला उस बादल से ज़ाफ़रान और मुश्क छिड़केगा, ज़ाफ़रान और मुश्क, और वो मजलिस ऐसी मुअत्तर हो जाएगी, सारा दीवान ऐसा महकेगा कि हर आदमी हश हश करता रहेगा। उसके बाद अल्लाह ताला हवा चलाएगा, उस हवा से लड़के लड़कियां जन्नती मर्द जन्नती औरतें इंशाल्लाह हम आप इतनी फरहत हमें हासिल हो जाएगी, हमारी खूबसूरती में इजाफा ही इजाफा होगा, इजाफा ही इजाफा होगा। उसके बाद अल्लाह ताला हमारी ज़ियाफ़त करेगा, हमें खिलाएगा हमें पिलाएगा। जब सारी चीज़ें ख़त्म होगी अल्लाह ताला पूछेगा, मेरे बंदों और बंदियों सारी चीज़ें मिल गई या और कोई चीज़ चाहिए? लोग सोचेंगे अल्लाह
ऐसी चीजें तूने हमें खिलाई जो जन्नत में भी हमने नहीं खाई, ऐसी चीजें पिलाई जो जन्नत में भी हमने नहीं पी, और बचा क्या है, सारी चीजें हमें दे दी, हमें एक से बढ़ के खूबसूरती दे दी, हर किस्म की खूबसूरती से हमें नवाजा, हर किस्म की गिजाओं से नवाजा, हर तरह की अय्याशियां दे दी, और बचा है तो बचा है, क्या बच सकता है? उस वक्त उलमा जिनकी नजर कुरान और हदीस पर है वो कहेंगे एक चीज बाकी है, अभी हुआ नहीं, एक चीज बाकी है। सब लोग ताज्जुब करेंगे और क्या बच सकता है? उलमा कहेंगे या अल्लाह, अभी तक हमने तुझे देखा नहीं, जन्नत इतनी खूबसूरत, बनाने वाला कितना खूबसूरत, जन्नत की लड़कियां इतनी खूबसूरत, उनको बनाने वाला कैसा, जन्नत की लड़की इतनी खूबसूरत, बनाने वाले कैसे, जन्नत में हमारे नौकर जाकर इतने खूबसूरत। अल्लाह ने फरमाया कअन्नहुम लुलुम मकनून, ऐसा लगेगा जैसे छुपे हुए मोती, मोती वो भी जन्नत के मोती, वो भी छुपे हुए, आज तक किसी ने नहीं देखा, ऐसा उनको बनाने वाला कैसा होगा। वो अल्लाह ताला नूर के पर्दे हटाएगा और हम लोग इंशाअल्लाह अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह का दीदार करेंगे। जब अल्लाह को देखेंगे तो जन्नत भी भूल जाएंगे। या अल्लाह हमें कुछ नहीं चाहिए, बस तुझे हम देखते रहे और कुछ नहीं चाहिए, या अल्लाह बस तुझे ही देखना है और कुछ नहीं चाहिए। ये हर जिम्मे को ये मजलिस लगेगी। तो मेरे नौजवान दोस्तों, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। यहाँ भी लड़कियां देखें और जन्नत में भी देखें, ऐसा हो नहीं सकता। ना महरम लड़कियों को नहीं देखना, अल्लाह ने जिन लड़कियों को देखना हराम किया, हजार लड़कियां मोबाइल में मुंह उठा उठा क्या है देखना नहीं, उसको ये सोचना ये तो देखने की मुद्दत खत्म होगी, देखो न देखो मुझे तो मरना है, गाने सुनो न सुनो मुझे मरना है, म्यूजिक सुनो न सुनो मुझे तो मरना है, देखूंगा तो भी देखूंगा भी तो मरूंगा, नहीं देखूंगा तो भी मरूंगा, गाने सुनूंगा तो भी मरूंगा, नहीं सुनूंगा तो भी मरूंगा, म्यूजिक सुनूंगा तो भी मरूंगा, नहीं सुनूंगा तो भी मरूंगा, लड़कों के साथ गलत काम करूंगा तो भी मरना है, नहीं करूंगा तो भी मरना है, लड़कियों से चैटिंग करूंगा तो भी मरूंगा, नहीं करूंगा तो भी मरूंगा। चैटिंग करने से मेरी खूबसूरती बढ़ेगी भी नहीं, चैटिंग न करने से और मुझे कोई नुकसान होगा नहीं। तो इसीलिए मेरे नौजवान दोस्तों ये सोचना है, हमारा सेकंड सेकंड कीमती। मैंने आहिस्ता से बंद कमरे में लड़की को देख लिया, मैंने बंद कमरे में चैटिंग की, मेरे करीब मेरी अम्मी सो रही है, मेरे अब्बा सो रहे हैं, मेरे भाई मेरी बहन, किसी को मालूम नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन मेरे अल्लाह को मालूम है। कयामत के दिन एक वक्त आएगा अल्लाह ताला जो लोग बुरे हैं उनके मुंह पर मोहर लगाएगा, ये कुरान की बात है। अल्लाह ताला तमाम लोगों के, कौन से तमाम लोग, बुरे बंदे और बुरी बंदियां, अल्लाह ताला उनके मुंह पे मोहर लगाएगा। मोहर का मतलब मुंह बंद, चाहे तू भी बोल नहीं सकते, और अल्लाह ताला हमारे आजा से कहेगा, हमारे चमड़ों से कहेगा, जो कहना है तुम कहो, तुमने जो किया कहो, हाथ से कहेगा हाथ बोल, आंख से कहेगा बोल, रान से कहेगा बोल, पैर से कहेगा बोल, हर आजा से कहेगा बोल, हाथ बोलेगा या अल्लाह मैंने गलत गलत चीजें पकड़ी, पैर कहेगा मैं गलत चीजों पे चला, हमारी चमड़ी कहेगी मुझसे ऐसा ऐसा काम हुआ, हमारी आंखें कहेगी या अल्लाह मैंने इतनी इतनी नामहरम लड़कियों को देखा, हमारा पेट कहेगा कि मेरे अंदर ऐसे ऐसी गलत चीजें पहुंची, हर चीज गवाही देगी, हर चीज गवाही देगी। अल्लाह ताला उसके बाद मुंह की मोहर खोलेगा, जैसे ही मुंह खुलेगा सबसे पहले अपने आजा को डांटेगा, वकालू लिजुलूदिहिम, अपनी चमड़ियों से कहेंगे लिमा शहीदतुम अलैना, हमारे खिलाफ क्यों बोल रहे हो,
हमारे खिलाफ, अरे बेवकूफ तेरे खातिर मैंने किया था, वो आज से कहेगा तुझे खुश करने के लिए मैंने ये काम किया था, वो आज से कहेगा तुझे खुश करने के लिए मैंने लड़कियों को देखे, उंगलियों से कहेगा तुझे खुश करने के लिए मैंने चैटिंग की थी, मोबाइल के बटन दबा के तू मेरे खिलाफ गवाही दे रहा है, अपनी चमड़ियों को डांटेगा, अपने आजा को डांटेगा। आजा क्या कहेंगे बुरे लोगों के, قالوا कहेंगे انت قال الله الذي انت كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون। हमसे अल्लाह ने बुलवाया, जिस अल्लाह ने हर चीज से बुलवाया। एक वक्त आएगा जब फैसला होगा, जन्नती लोग जन्नत में जाएंगे, जहन्नमी लोग जहन्नम में जाएंगे। उस वक्त जहन्नमी लोग शैतान को डांटेंगे, और कुछ कर नहीं सकते क्योंकि हमको बहकाने वाला शैतानी है। अल्लाह की तौफीक से हम लोग बचते हैं, जो लोग नहीं बचते शैतान की बातों में आके, शैतान पट्टी पढ़ाता है, शैतान किसी के सामने नहीं आता, शैतान दिल के अंदर वसवसे पैदा करता है। अभी गुनाह कर बाद में तौबा कर ले रहा, कल तौबा कर लेंगे, अभी जो चाहे कर ले, अभी चैटिंग कर, कल अल्लाह से माफी मांगेंगे, अभी गाने सुन ले, कल अल्लाह से माफी मांगेंगे, अभी म्यूजिक सुन ले, कल अल्लाह से माफी मांगेंगे, अभी हाथ से गलत चीजें कर लो, कल अल्लाह से माफी मांगेंगे, अभी नुक्ते का एक घूंट पी लो, बाद में अल्लाह से माफी मांगेंगे, एक सिगरेट का चस्का ले लो, बाद में अल्लाह से माफी मांगेंगे। शैतान इतना बड़ा चालाक है, शैतान किसी को डायरेक्ट शराब का आदी नहीं बनाता, डायरेक्ट किसी को बेनमाजी नहीं बनाता, डायरेक्ट बेदीन नहीं बनाता। शैतान सबसे पहले क्या करता है, सबसे पहले हम जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं, ऐसे दोस्त हमारे सामने लाता है जो बिगड़ चुके हैं। समझो एक बच्चा अच्छा है, उसकी जुबान में कोई गाली नहीं, आज तक घुटने के करीब भी नहीं गया, आज तक सिगरेट पीने का सोचा भी नहीं, आज तक गाने सुनने का सोचा भी नहीं, म्यूजिक के करीब भी नहीं गया, लेकिन एक दिन देखा, दो दिन देखा, दोस्तों को देखा दोस्त म्यूजिक सुनते हैं, एक दिन कहेगा बेवकूफ क्या कर रहे हो, ऐसी गलत चीज़ें सुनते हैं। उसके बाद ठीक है खली बल्ले, उसके बाद बार बार उनके साथ उठता बैठता रहेगा, उसकी नफरत उसके दिल से अंदर ख़त्म हो गई। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो भी सोचेगा ठीक है एक बार मैं भी हफ्ते का चस्का लेके देखूँ, उसके बाद हफ्ते के आदि बनेगा। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते बढ़ते सिगरेट के करीब जाएगा, सिगरेट के बाद फिर आगे बढ़ते बढ़ते वो ड्रग्स, उसके बाद जाते जाते और आगे बढ़ेगा, नतीजा ये हो जाएगा कि अल्लाह हिफाजत करे बेदिन होके मरेगा। ऐसे दुनिया में वाकत ऐसे ही हो रहे हैं, आज तक आपने नहीं देखा होगा कोई तहज्जुद गुजार डायरेक्ट बेनमाजी बन गया, कोई फजर का पाबंद डायरेक्ट सिगरेट मारने लगा, नहीं, पहले दोस्त, मोबाइल, रातों में घूमना, ईशा के बाद यहाँ वहाँ जाना, ऐसे ही होता है। इसीलिए मेरे नौजवान दोस्तों, एक कैसे होता है उन दोस्तों को आपके करीब लाने वाला शैतान, शैतान कहेगा कि ठीक है ट्यूशन पढ़ना है, ट्यूशन के बहाने से आपको ले जाएगा, जब आपका 10 बजे पढ़ाई ख़त्म होगी फिर थोड़ा चाय मार के आ जाएंगे, वहाँ चाय के साथ और भी चीज़ें होगी, 10 मिनट के लिए जाएंगे, दूसरे दिन 5 मिनट पढ़ाएंगे, तीसरे दिन और 5 मिनट, उसके बाद 10:30 बजे घर आएंगे, शैतान पट्टी पढ़ाएगा, अम्मी से कह लेना मैं ऐसे ही थोड़ी देर के लिए एक जगह जाना हुआ था, उसके बाद झूठ के आदि बनेंगे आप लोग, उसके बाद 11 बजे घर आएंगे, उसके बाद फिर ऐसी बुराई करते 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 बुराइयों की नफरत दिल के अंदर से खत्म हो जाएगी, फिर आपको झूठ बोलने में मजा आएगा, झूठ बोलने में मजा आएगा, अरे आज मैंने अपने अम्मी को पट्टी पढ़ाई, अम्मी खली वली, अम्मी तो मेरी सारी बातें मानते हैं, फिर आप खुद बुराई के दाई बनेंगे, कल तक आप बुराई से नफरत करते थे और दो दोस्तों को अपने साथ ले जाएंगे तो आपको शैतान दाई बनाएगा। इसलिए जहन्नमी लोग जहन्नम में जाने के बाद कहेंगे शैतान से, शैतान तुझे क्या जरूरत थी, तू जहन्नम में अकेला जलता, हमें क्यों बहकाया, हमें क्यों सिगरेट का आदि बनाया, गलत दोस्तों के साथ हमारी दोस्ती तूने करा दी, शैतान तेरी वजह से ये हो रहा है। बकौल शैतान, जब शैतान को लोग डांटेंगे, शैतान कैसे अपना बदन झाड़ रहा है, देखो अल्लाह इतना रहीम है, इतना करीम है, होने वाली चीजें पहले ही बता दी ताकि ये नौबत ना आए,
जहन्नमी लोग शैतान को कैसे डांटेंगे ये भी बताया। दुनिया में अगर कोई उस्ताद पेपर आउट करे, प्रिंसिपल सबसे पहले उस्ताद को बाहर डालेगा, लेकिन अल्लाह की रहमत देखो, अल्लाह ने पहले पेपर आउट करा दिया। अल्लाह ने कहा मेरे बंदो, मेरे बंदियों, तुम्ही में से किसी को शैतान को डांटना है कल मरने के बाद, वो नौबत आने से पहले अभी तौबा कर लो। शैतान को जब डांटेंगे, शैतान कहेगा वकाल शैतान लम्मा कुदिया अल्अम्र, फैसला होने के बाद शैतान कहेगा इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक। दुनिया में आज तक शैतान ने सच नहीं बोला, जहन्नम में सच बोलेगा। अल्लाह के बंदो बंदियों, अल्लाह ने तुमसे सच्चा वादा किया था। क्या वादा? अल्लाह ने कहा था गलत दोस्तों के साथ न रहो, अल्लाह ने कहा था नशावर चीजें मत पियो, अल्लाह ने कहा था माँ बाप की खिलाफ वर्जी न करो, उनकी मासियत न करो, अल्लाह ने कहा था रातों में यहाँ वहां न घूमो। अल्लाह ने जो कहा था बिल्कुल सच्चा कहा था। अगर अल्लाह की बात मानोगे, अल्लाह ने कहा था मैं तुम्हें जन्नत दूंगा, ये अल्लाह ने कहा था, तो अल्लाह का वादा सच्चा था। तुम मानते तो आज जन्नत में जाते। वो वअदतुकुम, मैंने भी तुमसे वादा किया था। शैतान सच बोलेगा, मैंने भी तुमसे वादा किया था, लेकिन फअखलफ्तुकुम, मैंने झूठा वादा किया था। शैतान साफ कहेगा मैंने झूठा वादा किया था, मैंने कहा था अल्लाह बड़ा रहीम, अल्लाह बड़ा करीम, बाद में तौबा करना, बाद में तौबा करना, कल तौबा करना, ये मैं तुमको पट्टी पढ़ा था, कल से फजर जमात से पढ़ना आज कजा करो, कल से हुक्का छोड़ना आज पियो, कल से सिगरेट छोड़ना आज पियो, कल से दोस्तों के साथ गलत जगह पर जाना छोड़ना आज जाओ, तो फिर कल आएगा, तो कल कभी आता नहीं, कल कल ही रहता है। तो शैतान हमेशा क्या पट्टी पढ़ाता है, कल कल कल। हम लोग इसीलिए कहते हैं भाई शैतान को बोलो, आज मैं अच्छा काम करूंगा कल देख लूंगा, आज मैं हुक्के का चस्का नहीं लूंगा, आज मैं सिगरेट का चस्का नहीं लूंगा, आज मैं ईशा के बाद घर से बाहर कदम नहीं डालूंगा, आज मैं मोबाइल में एक भी गलत तस्वीर नहीं देखूंगा, आज मैं म्यूजिक की एक आवाज भी नहीं सुनूंगा, आज मैं गाने का एक लफ्ज भी नहीं सुनूंगा, कल देख लेना। फिर कल जब आएगा, शैतान को बोलो भाई, मोहब्बत से भाई बोलो ताकि वो भी सुधर जाए, आज मैं गलत काम नहीं करूंगा कल देख लूंगा। तो उलमा ने इतना अच्छा नुस्खा बताया कि जब शैतान को ऐसे पट्टी पढ़ाएंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। क्या कॉन्फिडेंस? कि मैं भी गलती से बच सकता हूँ, 10 साल गुनाह करने वाला, मैं भी हुक्का छोड़ सकता हूँ, मैं भी सिगरेट छोड़ सकता हूँ, मैं भी लड़कियों से चैटिंग छोड़ सकता हूँ। वरना क्या, आप जब गुनाह में गैप नहीं देंगे ना, आपको शैतान इसी धोखे में रखेगा कि ठीक है मैं इस लड़की को कभी छोड़ नहीं सकता। एक हफ्ता लड़की को लात मार के देखो और एक हफ्ते पहले और अभी की कैफियत का अंदाजा लगाओ। मैं कसम खा के कहता हूँ आप अपने अंदर सुकून महसूस करेंगे, आप अपने बताने वालों को दुआएं देंगे, वाकई में मेरे नफ्स के अंदर सुकून है। वरना क्या होगा, जिनको चैटिंग करने की आदत है वो अपने बारे में गौर करें, नमाज में खड़े होते हैं, खड़े होने से पहले एक बार मैसेज देखेंगे, सलाम फेरने का सबसे पहले मैसेज देखेंगे उसका क्या जवाब आया, रात में सोने से पहले मैसेज देखेंगे, फिर जब भी आँख खुल जाएंगी फिर मैसेज देखेंगे, फिर वही टेंशन, उस टेंशन में 10 किलो कम हो जाएंगे, आंखें अंदर जाएंगे। तो ऐसा हो रहा है, हर आदमी अपना जायजा ले। मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ, दुनिया के अंदर बड़ी तादाद ऐसी है। और जब लड़की को लात मारो, ब्लॉक करो, एक हफ्ते के बाद मुझे रिजल्ट बताओ, आप दिल के अंदर सुकून महसूस करेंगे। वरना क्या होगा, शादी के बाद भी नाकामी की जिंदगी, बीवी करीब आना नहीं चाह रही, बीवी लात मार रही है, यहाँ वहां नजर जा रही है उसकी, क्योंकि अब उनके शौहर के अंदर ताकत नहीं रही। एक बहुत बड़ा फितना है, हमारे नौजवान अपने हाथों से अपनी ताकत जाया कर रहे हैं। उर्दू जबान में मुश्तजनी कहते हैं, हैंड प्रैक्टिस। खुद करने वाले ने कहा जब मुझे अपने हाथों से अपने अंदर की चीज जाया करने की आदत पड़ी एक शादी की, तब भी मेरी आदत खत्म नहीं हुई, 2 शादी करके देखा तब भी मेरी आदत खत्म नहीं हुई। एक करने वाले ने कहा
ऐसा हो रहा है, बुराई की लत इतनी बुरी है, लत के अंदर इतना आगे बढ़ता है, इतना आगे बढ़ता है, अगर वो 10 शादी करे तो लत नहीं छूटती है। इसलिए छोड़ना है तो क्या करना, उसके बहुत सारे तरीके हैं। एक तरीका है उस जगह को चेंज करना। जैसे बहुत सारे इलाज हमें बताया गया कि जैसे आदमी रात में गंदा हाथ देखता है तो उसको करवट बदलने का हुक्म है, बस आपका जगह का भी असर होता है। आप लोग एक जगह पे गुनाह करने के आदि बन गए तो अपनी जगह को चेंज करो और उसके बहुत सारे इलाज। यही सोचो कि ऐसा मैं करूँगा आखिरत में अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, यही मेरा आंसू मेरे खिलाफ गवाही देगा, मेरा हाथ गवाही देगा, शर्मगा गवाही देगी। ई तसव्वुर लाओ मैं कल अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, ई तसव्वुर लाओ शादी करने के बाद मैं परेशान होऊंगा, अपनी बीवी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा, वो वक्त आने से पहले बचना है। तो मैं कह रहा था शैतान क्या पट्टी पढ़ाता है, वो वअद्दुकुम, शैतान कहेगा मैंने भी तुमसे वादा किया कल तौबा करना, फअखलफ्तुकुम, लेकिन मैंने झूठा वादा किया। और शैतान हमको कैसा थप्पड़ मारेगा, ऐसी मार मारेगा, वो जाहिरी मार नहीं, वो कहेगा देखो अल्लाह के बंदो मुझे डांटो मत, वमा कान लिया अलैकुम मिन सुल्तान, मुझे तुम पे कोई जोर नहीं था, और सच कह रहा है मुझे तुम पे कोई ताकत नहीं थी। यानी मैं आपको मफहूम समझाता हूँ, मैंने तुम्हारे हाथ में सिगरेट लाकर नहीं दिया, शराब की बोतल तुम्हारे मुंह में डाली नहीं जबरदस्ती, फजर की नमाज पढ़ने का जब मौका आया मैं चादर को तुम पे बांधा नहीं, तुम्हारे हाथ पैर बांध के मैं सुलाया नहीं, मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ के तुम्हें गलत काम करने आमादा नहीं किया, तुम्हें जबरदस्ती धक्का देके लड़की के पास नहीं भेजा, अपने हाथ से मोबाइल चालू करके म्यूजिक तुम्हारे कान के अंदर घुसाई नहीं, वहां गाना बंद था मैं जबरदस्ती गाना लगा कि तुम्हें सुनने पे आमादा नहीं किया, बस मैंने तुम्हें समझाया, दिल में बात डाली, गाना सुनो म्यूजिक सुनो चैटिंग करो कल तौबा कर लेंगे, मुझे तुम्हारे सिलसिले में कोई ताकत नहीं थी, पावर नहीं था। मुझे बताओ शैतान ने आज तक म्यूजिक चालू करके हमारे कान में डाला, आज तक किसी लड़की को जबरदस्ती पकड़ के हमारे सामने खड़ा किया, ऐसा शैतान करता नहीं। शैतान सिर्फ पट्टी पढ़ाता है, शैतान वसवसे डालता है कि ठीक है बाद में तौबा कर लेना, बाद में तौबा कर लेना, मुझे कोई कंट्रोल नहीं था तुम पे, इल्ला अन दाउतुकुम, बस सिर्फ मैंने तुम्हें दावत दी, फर्स्ट जब तुम तो तुमने मेरी दावत कबूल की, फला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम, आज मुझे मलामत न करो अपने आप को मलामत करो। शैतान से भी खानी पड़ेगी अगर आप ये सुधरे नहीं तो। तो इसीलिए मेरे नौजवान दोस्तों, वो वक्त आने से पहले हमें तौबा करना है, और वो कब आएगा मालूम नहीं। मैं बार बार बोलता हूँ, मैं बैठे बैठे भी मर सकता हूँ, आप बैठे बैठे भी मर सकते हैं। कितने नौजवान ऐसे हैं, हमारे खुद भड़कल के बाद नौजवान रात में हंसी मजाक करके सोए, फजर में उठा रहे उठ नहीं रहा है। हमारे भड़कल की बात बोल रहा हूँ मैं आपको, कि घर में शादी चल रही है, रात में इंतकाल हो गया। हमारे करीब का वाकया, लड़की की चंद दिन के बाद शादी है, उसको दुल्हन बनाना है, पता चला अचानक इंतकाल हो गया, लड़की वाले लड़की को ले जा रहे हैं दूल्हे के पास, रास्ते में हादसा हो गया, पूरी बस एक्सीडेंट हो गई, सारे लोग अल्लाह के पास चले गए। ये हो रहा है तो बीमारी का इंतजार न करना, बीमारी बहाना है, कोई बीमार होकर मरे जरूरी नहीं, हंसते हंसते भी मरते हैं, बैठे बैठे भी मरते हैं, एक बीमारी भी नहीं वो भी मरते हैं। तो ये चंद आपसे गुजारिश है कि जब भी गुनाह करने का जी करें तो ये सोचना कल अल्लाह के पास मुझे जवाब देना है, आज हमारे पास वक्त है, अभी से हम अपना जायजा लें, अभी मेरी मौत आई क्या मैं मरने के लिए तैयार हूं, अभी मेरी मौत आई और मरने के बाद कोई मेरा मोबाइल चेक करे तो क्या मेरा मोबाइल देख के वो खुश होगा, अभी मेरी मौत आई और मेरे घर वालों से पूछे मरने वाला कैसा है तो क्या घर वाले मेरी तारीफ करेंगे, मेरी मौत आई मेरे दोस्तों से पूछे क्या मेरे दोस्त मेरी तारीफ करेंगे। आप अपने बारे में जायजा लो, मैं अपना जायजा लेता हूँ, हर आदमी अपना जायजा ले, आजकल हमको दूसरों का जायजा लेने की आदत है, वो ऐसा हुआ ऐसा, हर आदमी अपना जायजा ले, अभी मेरी मौत आई क्या मेरी नमाजें मुकम्मल है,
क्या मैं अल्लाह से माफी सफाई कर चुका हूँ? क्या मैंने किसी का माल तो हड़प नहीं किया? क्या मैंने किसी की सेहत के अंदर अपनी दीवार तामीर नहीं की? क्या मैं अपनी बहनों का हक खाया बैठा हूँ, भाइयों का हक खाया बैठा हूँ? माँ बाप का इंतकाल हो गए, कई साल हो गए, अभी तक मैंने हक डिवाइड किया? हर आदमी अपना जायजा ले, कल कभी आएगा नहीं, याद रहे। बुरा आदमी भी क्या सोचता है, मेरे अब्बा सेंचुरी मुकम्मल कर चुके थे, अभी मेरे 80 साल है, मुझे 20 साल तो रहना है। सेंचुरी मुकम्मल करने के बाद भी नहीं, वो मेरे जो दादा थे ना, वो तो 110 साल में मर गए, 110 साल मुकम्मल हो गए, नहीं वो सबसे आगे अल्लाह मुझे बढ़ाना चाहता है, शायद 10 साल और एक्स्ट्रा मुझे दे रहा है। हर आदमी को शैतान पट्टी पढ़ाया हुआ है। इसीलिए मेरे दोस्तों, हमको इस मजलिस से कुछ अजाइम लेके उठना है। ऐसा नहीं कि मैंने बयान किया, आपने सुना और ठीक है, आप भी बोले नहीं कल, कल मैं भी बोलो नहीं, कल से मैं तौबा करूंगा, नहीं, मुझे अभी तौबा करना है, मुझे अभी से इरादा करना है, अभी से मैं अपनी चैटिंग बंद करूंगा, जितना मैंने हुक्का पिया पिया, अब दोबारा मैं मुंह नहीं लगाऊंगा, जितना सिगरेट का चस्का लिया लिया, मैं दोबारा नहीं चस्का लूंगा। तो इसके लिए चंद काम करने पड़ते हैं, चंद काम तो मैंने बताया। एक काम ये कर सकते हैं, अपने आप को सजा दे दो। सजा क्या? शरीयत के मुताबिक। इतनी भी सजा न दो कि और गुनाह हो जाए। मसलन आप अपने आप के लिए, अगर मैं दोबारा सिगरेट को मुंह लगाऊंगा तो मैं उसके बदले एक रोजा रखूंगा, क्योंकि रोजे से और नमाज से आदमी को अल्लाह ताला गुनाहों से महफूज रखता है। इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। बहुत सारों ने अपना अपना तजुर्बा बताया कि जो मुझे फलाने मौलाना ने बताया, मुझे सिगरेट पीने की आदत थी, एक बार सिगरेट पिए तो 8 रकात नमाज पढ़ना, तो मैं करने लगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं दिन में 24 बार सिगरेट पीता था, आहिस्ता करते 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 मैं 12 बार पीने लगा, नतीजा कम करते करते अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सिगरेट को मुकम्मल छोड़ दिया। ऐसा वाकया हो रहा है, तो अपने आप को सजा देना, ये फैसला करो आपको गुनाह छोड़ना है। ऐसा न सोचो मैं छोड़ नहीं सकता, देखो छोड़ नहीं सकते तो रमजान में कैसे छूटता है। मैं सिगरेट के आदि लोगों से पूछना चाहता हूँ, देखो आप कहते हैं कभी मौलाना हमको घंटे घंटे में एक बार तो चस्का लेना पड़ता है, अब माशाल्लाह 30 रोजे भी मुकम्मल रख लिए, तो 10-12 घंटे का रोजा होता है, तो आपने 12 घंटे कैसे बर्दाश्त किए हैं? जब आपने ठान लिया आपको रोजा रखना है तो आप छोड़ने पे कादिर हुए, ऐसे ही अभी ठान लो कि हमें सिगरेट को मुंह नहीं लगाना है, हमें हराम काम नहीं करना है, हमें चैटिंग नहीं करनी है। जब रोजे की हालत में आपने चैटिंग छोड़ दी, अभी क्यों नहीं छोड़ सकते हैं? तो आप ये फैसला कर लो, हमें छोड़ना है, कुछ भी हो हमें छोड़ना है। अब छोड़ने के लिए अपने आप को चंद रकातों का पाबंद बनाओ, चंद रोजों का पाबंद बनाओ, इतनी भी सजा न दो कि कुछ असर ही ना पड़े। नहीं मैं सिगरेट पीऊंगा तो 100 रुपए सदका करूंगा, इसकी कोई ऐसे थे, इसकी मिसाल ऐसे है, जब आप किसी को सजा देने के लिए थप्पड़ मारे वो खुद परेशानी से आपको देखे, आप मुझे क्यों मुझे देख रहा है? नहीं मुझे पता नहीं चला आपने मुझे लाड किया या क्या किया, पता ही नहीं चला। ऐसे भी सजा ना दो, सजा दो तो थोड़ी अच्छी सजा दो, इतनी सख्त सजा भी न दो कि नहीं दोबारा मैं सिगरेट पीऊंगा तो 30 रोजे रखूंगा, न रखे तो फिर गुलेगा। तो अपने आप को कुछ सजा दे दो, वजू करो, जगह बदलो, नमाज पढ़ो, रोजे रखो, मस्जिद की डब्बी में 500 रुपए डालो, ये फर्ज करो अगर मैं दोबारा सिगरेट को मुंह लगाऊंगा तो मैं एक रोजा रखूंगा, डब्बी में 500 रुपए डालूंगा या किसी गरीब को 500 रुपए दूंगा। तो इंशाल्लाह आप कुछ अगर बनना चाहें तो इंशाल्लाह बन सकते हैं। बस ये मेरी चंद गुजारिशात थी, उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह हमारी ये बातें यहीं पे नहीं रखेंगे, इंशाल्लाह दूसरों तक भी पहुँचाएंगे, क्योंकि बार बार ऐसी बातें कहने का मौका भी नहीं मिलता। अल्हम्दुलिल्लाह मजमा भी अच्छा था, नौजवान भी गौर से सुन रहे हैं, आपकी सुनने की बदौलत और यहाँ पर हाजिरी की बदौलत अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सारी बातें अल्लाह ने हमारी जुबान से निकाली। बस अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और आपको भी अता फरमाया, और जितने लोग सुनते हों उनको भी तौफीक दे, और जितने लोग न सुने उनको भी अल्लाह ताला गुनाहों से बचाए। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।